एंड वेलकम गाइस आवर यूट्यूब चैनल अनबॉक्सिंग टू। जैसा कि आप जानते हैं मैंने मंगाया ये Realme का बर्ड। तो चलिए करते हैं फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग। मैंने इसे फ्लिपकार्ट से मंगाया है, तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं हम लोग। तो मैं इसे पहले कट कर लेता हूँ। बॉक्स के अंदर ये कुछ इस तरीके का दिखता है। जैसे कि आप देख सकते हो ये बॉक्स के अंदर कुछ इस तरीके से पैक आता है। इसमें बहुत अच्छी तरीके से रैप किया हुआ है इसे, आप देख सकते हैं इसका फ्रंट साइज। चलिए इसके रैप हटा लेते हैं हम लोग। अच्छा, इसके अंदर एक बिल भी मिल जाता है हम लोगों को। चलिए इसे साइड कर लेते हैं, बॉक्स को भी साइड कर लेते हैं और इसकी रैप को हटा देते हैं। तो बॉक्स हमारे कुछ इस तरीके से आता है। इसके अंदर आप देख सकते हैं 20 आवर की लॉन्ग बैटरी लाइफ है, 10 mm बूट बस्टर ड्राइवर और सुपर लो लिटरेसी, इंस्टेंट कनेक्शन, 3.6 ग्राम अल्ट्रा लाइट बॉडी। आप देख सकते हैं बिल्कुल ये। तो इसके अंदर से हम निकाल लेते हैं इसे। इसके अंदर कुछ इस तरीके से मिल जाता है ये। चलिए निकाल लेते हैं इसे हम। तो ये कुछ इस तरीके से आता है। इसके अंदर हमें क्या मिलता है? इसके अंदर हमें मिलता है ये 1 2 3 4 ये आप लगाने के लिए मिल जाते हैं कानों पर, और एक यूज़र गाइड, एक केबल। ये एक यूज़र मैनुअल। जैसे कि आप देख सकते हैं ये बहुत ही लाइट वेट है। तो आप देख सकते हैं इसे बहुत ही लाइट वेट है। आपको टच यहाँ लिखा हुआ है, टच एरिया। तो दोस्तों यही कुछ थी कि Realme की बर्ड। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक, कमेंट एंड शेयर।